সো যেরকম আপনারা আজকে সারাদিন ধরে দেখতে পেলেন রুট নাম্বার 60 যে অটোটা অটো ছিল বাদরতলা টু রামনগরে, হ্যাঁ তার সাথে আরও অন্যান্য রুটে যে তারা দীর্ঘদিন ধরে ইললিগাল যে নতুন অটোগুলো পারমিট এসছে এবং তারা তাদের কিন্তু ওই রুটে প্যাসেঞ্জার নেই, অথচ নতুন করে অটো আনানো হচ্ছে দীর্ঘদিন ধরে, তারা অভিযোগ জানানো সত্ত্বেও কোনো অ্যাকশন নেওয়া হয়নি। তো আজকে কিন্তু তারা বেলতলা পিভিসি অফিসের সামনে ডিপার্টমেন্টের সামনে তারা তাদের পিটিসি জমা দিয়েছে তাদের, এবং যা এসছে দাদা কি বলবেন এর সম্বন্ধে? আপনারা কোন মিডিয়া? তা লোকাল জার্নালিস্ট, ডিজিটাল লোকাল জার্নালিস্ট। হ্যাঁ, আমরা এসেছিলাম সাউথ ক্যালকাটা ডিস্ট্রিক্ট আইনটিটিসির সভাপতি শ্রী অভিজিৎ মুখার্জি মহাশয় আমাদেরকে পাঠিয়েছিলেন, দীর্ঘদিনের কিছু অভিযোগ ছিল আমাদের এই বেলতলা মোটর ভেহিকেলের উপরে। অভিযোগগুলো হচ্ছে, এক নম্বর হচ্ছে গিয়ে 60 নম্বর রুট রামনগর বদরতলা, এখানে কিছু রুট যেটা দেওয়া হয়েছে সেই রুটগুলোর পক্ষে এরা সওয়াল করতে এসেছিল যেন ওই রুটগুলোকে দেওয়া না হয়, কারণ যা অবস্থা আছে ওদের ওখানে প্রায় কিছু গাড়ি আছে, 100-এর উপরে গাড়ি আছে, সেই গাড়িগুলো এমনিই চলতে পারে না, তারপরে যদি আরও যদি রুট যদি দেওয়া হয় সেই রুটের দিলে অনেক রকম অসুবিধা হতে পারে, সেই নিয়ে আমরা এখানে এসেছিলাম। আরেকটা এসেছিলাম 54 নম্বর রুট, সেই 54 নম্বর রুটেরও কিছু সমস্যা ছিল এই গাড়ি বাড়ানোর জন্য, আমরা ওনাদেরকে অনুরোধ করেছি, মোটর ভেহিকেলে যারা আছেন আধিকারিকরা তাদেরকে অনুরোধ করেছি, তারা আমাদের কথা শুনেছে, মনোযোগ সহকারে কথা শুনেছে এবং আশ্বাস দিয়েছেন আগামী কয়েকদিনের মধ্যে হয়তো একটা সমস্যার সমাধান হবে। ধন্যবাদ। এরকম দেখা গেছে যে অনেকবার তাদের অভিযোগ জানানো সত্ত্বেও কোনো রকম অ্যাকশন না হয়নি, যা তাদের কথা শুনে যেটা লাগলো 2020 থেকে নাকি তারা টোটাল 6 বার অভিযোগ দায়ের করেছে কিন্তু তারও কোনো অ্যাকশন নেয়নি, তার উপর কিছু বলতে চান দাদা? না, আমি কারোর উপরে অভিযোগ দেবো না, ব্যাপার হচ্ছে আজকে যে আলোচনা হয়েছে খুব ভালো, খুব মানে একদম ফ্রুটফুল ডিসকাশান হয়েছে, সেই ফ্রুটফুল ডিসকাশানের থেকে যা রিপ্লাই বেরিয়ে এসছে সেই রিপ্লাইটা হচ্ছে গিয়ে উত্তরটা হচ্ছে আমাদের পক্ষে, আমাদের যা অটো চালক যারা আছেন, অটো ইউনিয়নে যারা আছেন, আমরা যারা আছি এবং সর্বোপরি যে আমাদের সভাপতি শ্রী অভিজিৎ মুখার্জি মহাশয়ের পক্ষেই উনি রায় দিয়েছেন, ওরা আধিকারিকরা বলেছেন আমাদের যে দুটো ইস্যু সেই ইস্যু দুটোকে একদম মানে ঠিকভাবে উনি বিচার করে সমাধান করে দেবেন, এটাই আমাদের কথা দিয়েছে এবং শুধু একটু সময়ের অপেক্ষা। ঠিক আছে দাদা, আপনি কিছু বলবেন? এবার আমরা কথা বলবো না এই অঞ্চলে রুট সেক্রেটারি রুট নাম্বার ইউনিয়নে, দাদা আপনি কি বলবেন? হম তো স্যার দেখে 2020 সে পারমিট কো ব্লক কিয়ে হ্যাঁ, লেকিন এই যো হুঝ দো নম্বরি কাম সে জবরদস্তি যো পারমিট ছোড়া যা রা হিসকে লেকে হমলোক আন্দোলন উতরে হ্যাঁ, ইসলিয়ে কি আর হমারে রুট পর জগা নেই হ্যাঁ, पैसेंजर लोग जो है ड्राइवर लोग जो है वो पेट कट रहा है, वो लोग रोजी रोटी सही से कर पा नहीं रहा, जिसके कारण से हम लोग आंदोलन पर उतरे हैं बस, और हम कुछ नहीं कहना चाहते। যেরকম আপনারা দেখতে পেলেন, আমি আমার ক্যামেরাম্যানকে দেখাতে বলবো, আমি আমার ক্যামেরাম্যানকে দেখাতে বলবো তাদের যে যেটা অভিযোগ ছিল আজকে তারা কিন্তু লেটার জমা দিয়েছে। হ্যাঁ, তো আপনারা ওইখান থেকে শুনতে পারলেন। এবার আমরা শুনে নেবো অন্যান্য অটো চালকরা আজকে এই ডিসকাশন নিয়ে কি বলছেন। দাদা কি বলবেন, ক্যা বলিয়ে গা? আমাদের তো ওই ডিমান্ড হ্যাঁ কি 60 নম্বর রুট মে চল রহা হ্যায় ও চিজ কো হাম লোগ কো দেখনা, आपको भी देखना है, अब बंद करना है, परमिट को क्लोज करना है। रूट में जो 15 गाड़ी आ चुका है, एक गाड़ी को टान के व्हीकल्स को ले जाना है, जो इलीगल सो गाड़ी है ना। लीगल कितना इलीगल गाड़ी है इस रूट में? अभी 26 गाड़ी ऑलरेडी आ चुका है, ये सब गाड़ी को टान लेना ही बेहतर है। तो पैसेंजर्स भी काम हो रहे हैं तो, लेकिन गाड़ी आ रहे हैं तो आप लोगों का यही मेन समस्या है? हाँ, मेन समस्या यही है। लीजिए, और कोई बोलेगा? हम लोग का गरीब आदमी, हम लोग कमाने खाने वाला आदमी, और ऐसा अगर कुछ हो जाए तो हम लोग का पेट मरा जाए, तो ऐसा हो कि हर कोई गाड़ी नहीं आए। ठीक है, टाइम अभी बोला है कि मतलब महीना दिन का टाइम लिया है, एक महीना का टाइम है, फिर हम लोग आंदोलन पर उतरेंगे, फिर आंदोलन पर उतरेंगे, इसलिए हम लोग का पेट का सवाल है, हम लोग का ड्राइवर लोग का जो है रोजी रोटी कट जा रहा है, सही से घर संसार नहीं चला पा रहा है, इनका भी तो बाल बच्चा है, स्कूल कॉलेज सब कुछ तो है, ये भी तो अपना बाल बच्चा पढ़ाना लिखाना चाहता है ना। भाड़ा का घर है, एक रूट में 500 गाड़ी है, हमारे रूट पर 3 रूट है,
एक रूट पे तीन रूट एक साथ चलते हैं। बोलने दे नहीं। हमारे रूट पर तीन दो रूट है, तीन किलोमीटर एक साथ चलते हैं, जो कि कच्ची सड़क मोड़ पर आने के बाद दहना 16 सीरीज चला जाता है, सीधा रामनगर मोड़ पे आते हैं हम लोग 60 नंबर रूट। दो तीन रूट है, सबके साथ ऐसा ही हो रहा है। हाँ ऐसे ही हो रहा है। और जितना आज ये क्या क्लियरिफाई हुआ कि हाँ ऑटो जो है कहाँ से यहाँ पे परमिट किए गए हैं, इसके बारे में कुछ जानकारी हुई? इसके बारे में अभी टाइम लिया गया है, आज के अंदर से ये बोला गया कि और नहीं ऑटो आएंगे, ये आश्वासन क्या दिया गया है? और नहीं आएगा, गाड़ी आएगा, अंदर से बोल दिया गया है गाड़ी और नहीं आएगा। ठीक है, हमारा भाई हमारा कथा बोले ना वो यही जो रूटे जो प्रेसिडेंट ऐसे तार सब है, क्या बोलिएगा वाइस प्रेसिडेंट तार सब है, क्या बोलिएगा? 15 तो जो परमिट इशू हुआ है उसको लेकर के आगे आगामी रूप के सभी आदमी का सिग्नेचर करा करके हम विकल्प में जमा दिए। उसके बाद आज भी बात हुआ है तो विकल्प के ऑफिसर हम लोगों को आश्वासन दिए हैं, हम लोग जो आवेदन आज भी दिए हैं कि हम लोग का आवेदन दिया हुआ 4 नया रूट का आवेदन हम दिया नया रूट सेंक्शन करने के लिए। वो चारों नया रूट जो है आप ये 15 जो हमारे 60 नंबर रूट में आप विकल्प से परमिट इशू किए हैं, हम लोगों का आवेदन यही है कि 60 नंबर रूट में जो 15 गाड़ी का परमिट इशू किया गया है विकल्प से, इसको जो नया रूट हुआ है सेंक्शन किया गया है वो नया रूट में इसको डाला जाए, ट्रांसफर किया और इस रूट में लाए ही ना उस ऑटो। हाँ, वो उस परमिट 15 टो को वो रूट नया रूट में ट्रांसफर किया जाए, उसका परमिट दिया जाए, हमारे रूट को से इसको कैंसिल किया जाए। आगे भी आवेदन दिए हुए हैं, आज भी आवेदन दिया है विकल्प के ऑफिसर से भी, आज भी नया रूट नया करके वहाँ रूट सेंक्शन हुआ है। मोटर व्हीकल्स में हम आवेदन दिए थे 4 रूट का, वो 4 रूट है, एक गार्डनरिच जनरल हॉस्पिटल से झिंझरिया बाजार, एक जो है गार्डनरिच हॉस्पिटल से अकड़ा फाटक रविंद्र नगर, एक झिंझरिया बाजार से खिदिरपुर भाया हाई रोड होते हुए, और एक है रामनगर मोड़ से माजराहट स्टेशन भाया लाल गेट ट्रांसपोर्ट डिपो रोड होते हुए जैन कुंज होते हुए माजराहट रेलवे स्टेशन। तो 4 रूट का हम आवेदन दिए हैं, जिसमें एक रूट तो पास हो गया, उसका एप्लीकेशन जमा हो गया, इंटरव्यू हो गया, 3 तो अभी रिसेंटली जो बाकी था उसको विकल्प पास हुआ है, एनओसी अभी नहीं मिला है। एनओसी मिल जाने का बाद उसका विकल्प का जो फॉर्मेलिटी है कानूनी काम है, वो एनओसी क्लियर हो जाने के बाद वो लोग अपना कानूनी कार्रवाई करेंगे। तो हमको अभी विकल्प से यही बोला गया है कि ये 15 गाड़ी का जो 60 नंबर का परमिट दिया गया है इसको थोड़ा दिन आप इंतजार कीजिए, आपका दिया हुआ जो नया रूट पास हुआ है वो पास होने का जो में जो फॉर्मेलिटी और जो जो चीज बाकी है उसको पूरा हो जाने दीजिए, थोड़ा सा इंतजार कीजिए, वो पूरा हो जाने के बाद इस 15 गाड़ी को हम उसमें कन्वर्ट कर देंगे, यही आश्वासन दिया गया आज विकल्प में। तो हमारा विकल्प से आश्वासन दिया गया है, मैं अपने गवर्नमेंट ममता बनर्जी टीएमसी पार्टी का जो यूनियन पार्टी है गवर्नमेंट पर भी हमको अपने पूरा भरोसा है, और गवर्नमेंट का जो ऑफिसर हैं ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के मोटर व्हीकल पीवीडी बेलतल्ला के, वो जो हमको रिक्वेस्ट किए हैं और वो जो हमको आश्वासन दिए हैं थोड़ा इंतजार करने के लिए कि आप थोड़ा इंतजार कीजिए, इसको हम वहाँ कन्वर्ट कर देंगे, तो हम उसको माने हैं, हमारा बात वो माने हैं, हम उनका बात को माने हैं, थोड़ा दिन इंतजार करके वो कन्वर्ट करने का आश्वासन दिए है, आज तक यही बात हुआ है। अभिजीत मुखर्जी जिंदाबाद, अभिजीत मुखर्जी जिंदाबाद, सुविंदर चक्रवर्ती जिंदाबाद। যে রকম আপনারা দেখতে পারলেন যে আজকে কিন্তু তাদের দাবি দেওয়া হয়েছে এবং তাদেরকে এক মাসের মধ্যে বলা হয়েছে তাদের দাবি মেনে নেওয়া হবে, এরকমই আরো গুরুত্বপূর্ণ নিউজের উপর আপডেট পেতে ফলো করুন আমাদের চ্যানেল দ্য লোকাল জার্নালিস্টকে। আমি রণজিৎ শাহ, আমার সাথে ক্যামেরাম্যান নওসাবা খান।